हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि मैं आपको एक अजवाइन का पौधा दिखा रही हूँ। ये कोल्ड और कफ़ में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो आपको जब भी बलगम वाली खांसी होती है या सर्दी के कारण आपको कोल्ड कफ़ हो जाता है तो उसमें बहुत फ़ायदेमंद रहता है। तो आप जानिए कैसे यूज़ कर सकते हैं आप। जैसे अगर आप घर में रहते हैं सारा दिन, हाउसवाइफ हैं या बच्चों के लिए आप यूज़ कर रहे हैं, तो इसको 10 पत्ते तोड़कर 2 गिलास पानी में आप उबाल लीजिए। जब 1 गिलास पानी रह जाए तो आप इसको पूरे मटके में डाल लीजिए या एक थर्मस में भर कर रख लीजिए। और जब भी आप पानी पिए तो उसमें आप 10 to 50 ml 20 ml या 50 ml उस 1 गिलास पानी में डाल लीजिए। मतलब वो डाइल्यूट हो जाएगा और इस 1 गिलास पानी को आप पी लिए। अगर आप जैसे ऑफिस में जाते हैं तो भी आप अपनी वाटर बॉटल में, जैसे आपकी वाटर बॉटल में 3 गिलास पानी आता है तो उसमें आप वो आधा गिलास पानी मिला लीजिए और सारे दिन उस पानी को आप पीजिए। तो आपको बहुत ज़्यादा आराम होगा। मतलब जैसे कोल्ड कफ के कारण कई बार आपको सांस लेने में भी दिक्कत होती है, नाक बंद रहता है, तो अगर वो आप सारे दिन पिएंगे तो उससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ होगा। साइड इफ़ेक्ट कुछ नहीं है इसका। अगर आपको ज़्यादा गर्मी लग रही है, जैसे ज़्यादा गर्मी में भी कई बार कोल्ड कफ हो जाता है, तो उसमें आप कम पानी पी लीजिए। मतलब आप 3 गिलास पानी में हाफ का भी हाफ 1/4 पानी मिला सकते हैं। तो इस पौधे को आप अपने घर पे लगा सकते हैं। इसकी मार्केट में, नर्सरी में आपको इजीली मिल जाएगा ये। और ये बहुत अच्छा पौधा है। आप इसको कट करके दूसरे पौधे में भी लगा सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और भारत को स्वस्थ बनाने में अपना योगदान दीजिए। धन्यवाद।